अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। ये न्यू वीडियो है। अभी मैं जा रहा हूँ बुखारा से समरकंद। अभी चेकआउट मैंने कर लिया है। वो मेरे टैक्सी ड्राइवर जा रहे हैं रुस्तम भाई। टोटल मैंने $20 पे कर दिए, जिसमें मुझे टैक्सी भी है, टैक्सी छोड़ के आई। 17 पॉइंट समथिंग बने थे होटल के, बाकी $2.5 ऐसे समझ लें उसके हैं टैक्सी के। ठीक है जनाब, जा रहे हैं बुखारा टू समरकंद। ये टैक्सी है। अभी जाना हो ट्रेन वॉक्सल पे। अब ट्रेन वहाँ पे 2-3 घंटे वेट करना पड़ेगा। असल में यार मुझे मज़ा बहुत आता है वहाँ पे ना बैठ के लोकल से बात करने का। लेफ्ट हैंड साइड पे भाईजान स्टीयरिंग है। यहाँ भी सब गाड़ियों के लेफ्ट हैंड साइड पे। बिस्केट में थे किसी के लेफ्ट साइड पे थे, किसी के राइट साइड पे। यार पहुंच चुका हूँ प्लीज़। यार यहाँ से टिकट लेते हैं और आज फिर कुछ खाते भी हैं अंदर से ना। ट्रेन स्टेशन के अंदर कुछ नाश्ता नहीं आज किया। आज होटल का नाश्ता मिस हो गया यार। मैं लेट उठाऊँ, 11 बजे उठाऊँ, 12 बजे चेकआउट करना था। तो चलो Ticket office? क्या टिकट ऑफिस? Ticket office. Yeah? Yes. Here no? No. Found it out. थैंक यू रहमत भाई। बुखारा का टिकट ऑफिस भी साथ होता है। इधर ये है ट्रेन स्टेशन टर्मिनल, यहाँ वेट करने के लिए। और वो सामने टर्मिनल यॉल पता नहीं क्या लिखा हुआ है, वहाँ पे टिकट्स वगैरह मिलती हैं। जन ट्रेन है 3:50 पे, तकरीबन 2.5 घंटे का सफ़र होगा। अच्छा जो है टिकट ले ली आपने, देखा होगा 77,000 की टिकट पड़ी है। 77,000 कितने बनते हैं? 77,000 बताता हूँ अभी। आज यार अभी टर्मिनल में नहीं जाता, अभी काफ़ी टाइम पड़ा। आज बाहर की मार्केट को देखते हैं, वहाँ बैठते हैं। वो प्लाज़ा भी है, कैफ़े बर्गर भी है, वो आप देख सकते हैं। टिकट का यार मैं टिकट का हिसाब किया, टिकट पड़ेगी मुझे $8 में। ये थोड़ी सी क्योंकि रूट कम है, ये थोड़ी सी एक्सपेंसिव है। लॉन्ग रूट को भी आपको तकरीबन उतने की पड़ती है, शॉर्ट के भी। चलें ये भी आज पता चला। इकोनॉमी क्लास है। Can you choose? This is somsa. Somsa is 6,000. Meat. Yes. Okay, give me one. One? Give me one. I will check. No, here.
अच्छा यार समोसा खा रहे हैं, काफ़ी बड़ा सारा 6,000 रुपये का एक है, 6,000। तो मैंने कहा एक देना, पहले चेक करते हैं फिर और मंगवा लेंगे। थैंक यू वेरी मच। ये है समोसा। समोसा अच्छा था यार, मैं आराम से बैठा हुआ था। अभी वैसे आधा घंटा पड़ा मगर ट्रेन पहले आ गई है, तो अभी टिकट दिखा के देखते हैं। विक्स तो मेरी है 7 नंबर 7। ऑलमोस्ट 2-2.5 घंटे का सफ़र ये टाइम लगेगा, तो मैं बताता हूँ फिर आगे आपको। अच्छा तो यार ट्रेन चल पड़ी 15:50 मतलब 3:50 में, और तकरीबन 7:30 बजे शाम को मगरिब टाइम समरकंद पहुँच जाऊँगा। तो आई थिंक यार ये मुझे लग रहा है ये फास्ट ट्रेन है इनकी, मुझे नहीं पता था पहले, क्योंकि ये थोड़ी छोटी भी है। इकोनॉमी क्लास सारी ऐसी सीट्स हैं। $8 की मुझे ये मिली टिकट। तो चलते हैं और बाद में बाकी आगे पता चलता है कितने मिनट में पहुंचता हूँ। वैसे 4 घंटे का सफ़र है, यहाँ पर 2.5 घंटे पे ये फास्ट ट्रेन है। अभी से स्पीड इसकी ज़्यादा तेज़ हो गई है। You're playing your cards with your queen of hearts. When everyone folds, your fork still holds. You're placing your bet, showing no regret. Close your eyes to hide your lies, roll the dice. You got me tiptoeing around you like you're made of glass. Got invincible fence, letting everyone know not to trespass. But you're bound to break down, bound to lose, bound to get knocked right out of your boots when I use my witchcraft. You're playing it cool, bending all the rules. यार अभी ना बेचने आया था फ्रूट्स, और ये है 15,000 रुपये के, उज़्बेकिस्तानी 15,000 है। तो महंगे हैं यहाँ पे, मगर टेस्ट करना चाह रहा था। और साथ ही फिर रेस्टोरेंट भी है आगे ना, सामने अगर मैं आपको दिखा सकूँ वो सामने हमारी वैगन से अगली जो वैगन यहाँ पर कहते हैं बोगी को, अभी खाते हैं। Bound to get knocked right out of your boots when I use my witchcraft. When I use my witchcraft. Come on. You got me tiptoeing. I am from Pakistan. From Uzbekistan. My friend, do you put it on YouTube? Yeah, You are vlogger? yeah. Nice. Where from? Friends, I am from Pakistan. Pakistan? Yeah. तुम कैसे हो? I am good. मैं ठीक हूँ। टीका, टीका। प्लीज, आप कैसे हो? तुम कैसे हो? और ये क्या है? I टीका. I have to, my friend. My friend is his name is Sidra. This is Pakistani name Sidra. Yeah, Sidra. Yeah, It's the same as the Tajikistan. No. I think. Very different. I have my friend. तुम कैसे हो? टीका. What is your name? My name is Shahzaib. Mama Shahzaib. Yeah. My name is Aziz. You want a coffee? Yeah, I am here for a coffee because I Coffee?
Coffee by me. That's very This is my friend from Spain. Oh yeah. Nice to What meet you you. want? Brother I am from from Pakistan. Pakistan. What you want? Americano or Espresso. It's a cappuccino, and I also live on Samarkand. cappuccino? Okay. Yeah, Samarkand. Give me your contact on No. Facebook, maybe on. Yeah, please. Facebook. Instagram. I have an Instagram. My friend Samad. Samad, say hi. Hi. Hi, bye-bye. Everything is guy from Uzbekistan. This guy from Spain. Hello. Hola. Hola, guys. You should screenshot this. Then search here. This is my profile. Dos, tres. What town you have? You have in Uzbekistan. I don't know. I am a tourist here. What you tourist, right? Okay, you can save my phone number. You can call every 24 hours. Thank you very much. I will. Yes, And from Samarkand, I will go to Tajikistan. Now I am coming from Uzbekistan. I'm not sure about Tajikistan. I'm sure about Uzbekistan, you know. Thanks very much. Thanks very much. Be He's careful. too much. He's missing too much this country because he's living in US. Yeah, I'm living in New York. Please make a picture of this. This is my Instagram. Again, I will not save your Instagram. Yeah. Get knocked right out of your boots when I use my witchcraft. When I use my witchcraft, I got my moves, I got my song. When Have a nice time. I'm glad to see you. Thanks. Thanks for coming. All the best. All the best. बुला रही है इसलिए थोड़ा सा रह गया समरकंद पहुँचने वाले हैं और ये है फास्ट ट्रेन 250 किलोमीटर पर और तक गई है मैंने जो बहुत देखा है अब नेक्स्ट स्टेशन समरकंद है 7:20 पे इसने समरकंद पहुँचना है ठीक है 7:06 हो गए तो मिलते हैं समरकंद पे जाके अच्छा यार स्टेशन समरकंद पहुँच चुके हैं थैंक्स वेरी मच रहमत तो ये है फास्ट ट्रेन और इसने मुझे पहुंचा दिया है सिर्फ 2.5 घंटे में ये मेरा बैग है अस्सलाम वालेकुम और अभी देखते हैं कोई टैक्सी वगैरह क्या चीज़ है या अंदर चलते हैं टर्मिनल में तो वहाँ जाके पता चलता है अभी तो नहीं पता कौन से प्लेटफॉर्म नंबर 1 है 2 है कहाँ उतरा हूँ ये फास्ट है अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम हाउ आर यू Which hotel? Taxi. Amir hostel Okay, let's go. how much please some So? yeah how much 40,000. yeah it's your no How much? it's a near to Huh? 10,000 10,000? Yeah. Why it's 6,000? it's okay yeah 30 normal, 30. I will call my hostel. He will send you in 10,000. 10,000? Yeah. Oh no, let's go. Yeah, thanks. Amir hostel. Amir hostel. Yeah. 15,000 soon, okay? It's a 10,000, please. Traffic, my friend. Hostel give me a taxi in 10,000. Okay, one car. Traffic. I know. I am in Tashkent, Bukhara, Samarkand. It's like 15 normal? 10,000. Please. It's okay. 10. Mala. No, it's a normal. It's a $1 is whoa. It's a 10,000. Cross traffic, my friend. I Yellow car I'm. Okay, 12,000. 12.
No, 20 no. It's fine. If yes, then go. Yeah. Thank you very much. Yeah, yeah. अच्छा यार अभी जा रहे हैं 40,000 मांग रहे हैं तो ये इससे भी कम आ जाएंगे टाइम ऐसे $1 यार ठीक है फिर भी यहाँ से होगा 2-4-5 किलोमीटर 12,000 तकरीबन पाकिस्तानी अगर हिसाब लगाएं तो 200 रुपया इट्स ओके ये जा रहे हैं When I use my witchcraft